स्टार्ट। हरी ना साफ। हो गया। चक चक चक। बटन ऑन करना। नहीं आई। बंद कर दो, बंद कर दूं, चालू रख दो। ठीक है। देखो वीडियो बनाता है वो काम करता है। ये यहाँ रखा है, ये पड़ा है ये। अभी लाइट अभी नहीं है। इसका एक कवर और था, ये यहाँ पड़ा है। अच्छे मिस्त्रियों से मशीन खुलती भी नहीं है। नीचे से तो चकाचक है। हमारे पेंच यो वाला था उसका, वही तो मैं कह रहा था, वो लगाओ, उसका लगा दिया दूसरा। कोई बात, कवर उठा दे। मशीन कंप्लीट।
कितने मिनट में फिट कर दी? 5 मिनट में। 5 मिनट हो गए ना, मतलब 5 मिनट में मशीन असेंबल कर दी। चलो हाईलाइट नहीं अभी तो नहीं आई।